आज एक कैरिबियन कविता पढ़ते हैं। टिजिक, TIZZIC। टिजिक को लिखा है कामाऊ बार्थ वेट ने। कामाऊ बार्थ वेट 1930 2020। टिजिक कैरिबियन यानी वेस्ट इंडीज की इंग्लिश की कविता है, जो कि वहाँ के परिवेश की, वहाँ के लोगों के संबंध में एक प्रमुख तथ्य को बताती है। टिजिक का वैसे तो अर्थ होता है क्रेजी, पैशनेट, विशस, यानी बहुत ही कोई क्रेजी पर्सन हो, बहुत ही जुनून हो। तो जो टिजिक होता है, ये एक कैरेबियन व्यक्ति होता है, वेस्ट इंडीज का एक व्यक्ति होता है, जो वहाँ के संगीत, कैलिप्सो, डांस के प्रति जुनून के हद तक क्रेजी है, बहुत ज़्यादा क्रेजी है, वो टीजिक है। यद्यपि वो बहुत ही गरीब है, लेकिन संगीत के लिए वो बहुत ही क्रेजी है। तो इसकी जो डिक्शन है, इसके जो शब्द हैं, उनमें कई शब्द वहाँ की संस्कृति, वहाँ की सभ्यता से संबंधित हैं। इसकी लय भी कैलिप्सो से मिलती जुलती है। कैलिप्सो वेस्ट इंडीज का एक फोक म्यूजिक सा, एक लोक संगीत सा संगीत है, और इसमें ये मिला जुला सा है, कुछ हाइब्रिड है। तो ये जो कैलिप्सो वाली जो लय है, वो टिजिक में मिलती है। इसके कुछ शब्दों को देखते हैं, उसके बाद इस कविता को विस्तार से पढ़ते हैं। तो टिजिक, कमाऊ ब्रेथ वेट 1930 2020। एक शब्द आता है इसमें केले, KELE। केले योरोबा बेस्ड रिचुअल इन्वॉल्विंग ड्रम्स एंड सिंगिंग। केले भी योरोबा जाति का, योरोबा ट्राइब का, योरोबा जनजाति का एक रस्म है, जिसमें ड्रम्स बजाए जाते हैं और गीत गाए जाते हैं, कैलिप्सो गाए जाते हैं। योरोबा बेस्ड रिचुअल इन्वॉल्विंग ड्रम्स एंड सिंगिंग। कैलिंडा स्टैम्प, KALINDASTAMP। स्टिक फाइटिंग डांस ऑफ ट्रिनिडाड एसोसिएटेड विद कार्निवल। ट्रिनिडाड में कार्निवल में एक छड़ियों से एक डांस होता है, अपने यहाँ के डांडिया जैसा। तो ये जो स्टिक फाइटिंग डांस है, डांडिया स्टिक फाइटिंग तो नहीं है, लेकिन जो स्टिक फाइटिंग डांस है वो कैलिंडा स्टैम्प कहलाता है। किच, KITCH। स्पैरो, डूगला, DOUGLA। ट्रिनिडेडियन कैलिप्सोनियंस। किच, स्पैरो, डूगला ये ट्रिनिडाड के कैलिप्सो सिंगिंग स्टार हैं, कैलिप्सो को गाने वाले बहुत ही नामी लोग हैं। टिजिक, टू बी क्रेजी एंड विशस। टिजिक इज अबाउट अ पुअर वेस्ट इंडियन हु हैज इंटेंस पैशन फॉर म्यूजिक। टिजिक इज अबाउट अ पुअर वेस्ट इंडियन हु हैज इंटेंस पैशन फॉर म्यूजिक। अ स्लेव टू ड्रम्स, फ्लूट्स, ब्रेव ब्रास एंड रिदम। अ स्लेव टू ड्रम्स, फ्लूट्स, ब्रेव ब्रास एंड रिदम। तो ये जो टीजी कविता है, इस टीजी कविता में जो डिकॉलोनाइजेशन
के कुछ लक्षण हैं, कुछ गुण हैं, कुछ करेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं, वो भी मिल जाएंगे। पहले टीजिक को पूरा पढ़ते हैं। टीजिक, कमाऊ ब्रेथ वेट। फार ही वाज अस स्लेव टू ड्रम्स टू फ्लूट्स ब्रेव, ब्रास एंड रिदम द जम्प अप सेव्ड हिम फ्रॉम द थॉट ऑफ होल्स डैम्प, रेन थ्रू द रूफ ऑफ हिज हैव नथिंग कॉटेज, केले कालिंदा स्टैम्प, द लिम्बो कैलिप्सो सीजन कैंप, देयर ही लव्ड बेस्ट ऑफ ऑल, द रोड मच ट्रैम्प, द रोड मार्च ट्रैम्प, दीज ही लव्ड बेस्ट ऑफ ऑल, द रोड मार्च ट्रैम्प। डाउन प्रिंसेज स्ट्रीट राउंड मार्वल किच स्पैरो डूगला, दीज वर द स्टार्स। डाउन प्रिंसेस स्ट्रीट राउंड मार्वल किच स्पैरो डूगला, दीज वर द स्टार्स। ऑफ हिज मेलोडिक हेवन देयर लिटिल विंकिंग सॉन्ग्स कैरीड हिम बैक टू डेज ऑफ ग्रीन अनहरीड ग्रोइंग, कैरीड हिम बैक टू डे ऑफ ग्रीन अनहरीड ग्रोइंग। द कार्निवल्स एपोथियोसिस ब्लेज्ड फॉर टू नाइट्स विदाउट फियर ऑफ सारो कलर, फियर ऑफ सारो कलर बार आर एनी वन टू क्वेश्चन आर रिस्ट्रेन हिज हाइटेंड बारोड ग्लोरी, ही वॉक्ड सो फार ऑन स्टिल्ट्स ऑफ सॉन्ग ऑफ मास्करेडेड स्टोरी, स्टार्स वर नियर डोर्स ऑफ सेंट पीटर्स हेवन वर अजार, मैरी क्राइस्ट्स क्रिसमस मदर वॉज देयर टू हर स्वीट इंक्लाइंड कंपैशन। इन फुल व्यू इन सच ब्राइट स्विंगिंग कंपनी ही कुड नो लॉन्गर फील द क्रैम्प ऑफ पॉवर्टीज कन्फाइनमेंट स्पिरिट्स डैम्प, ही कुड हैव ऑल ही विश्ड ही एवर वांटेड बट द गुड स्टिल्ट्स स्प्लिंटर्ड वुड लेग्स ब्रोक कैलिप्सो स्टील पैन रिद्म फाल्टर्ड द मिड नाइट चर्च बेलफुल अक्रॉस द ग्लो द लर्चिंग कार्डबोर्ड क्रॉसेज बिहाइंड द मार्क्स ग्रेव लेंटन सारोज वेटेड एस वेंज डे एसेज डार्कनेस डेथ, एस वेंज डे एसेज डार्कनेस डेथ, आफ्टर द बैम्बालूला बैम्बूलाई ही वॉज स्लेव अगेन। तो ये टीजिक है कमाओ ब्रेथ वेट की रचना।
फार ही वाज अ स्लेव, जो टीजिक था वो एक दास था, एक गरीब था। लेकिन यहाँ पर फार ही वाज अ स्लेव टू ड्रम्स टू फ्लूट्स ब्रेव ब्रास एंड रिदम। वो ड्रम्स का, फ्लूट का, ब्रेव ब्रास का, रिदम का, यानी संगीत का, म्यूजिक का, उसके अंदर बहुत ही जुनून था। उसका वो स्लेव था, उसका वो दास था। द जंप अप सेव्ड हिम फ्रॉम द थॉट ऑफ होल्स डैम्प रेन थ्रू द रूफ ऑफ हिज हैव नथिंग कॉटेज। हैव नथिंग कॉटेज, उसका घर जिसमें कुछ भी न हो, गरीब घर जहाँ पानी गिरता हो, हमेशा नमी रहती हो। तो जब ये म्यूजिक सुनता था तो ये सारी चीज़ें वो भूल जाता था। रेन थ्रू द रूफ ऑफ हिज हैव नथिंग कॉटेज, अपनी गरीबी, अपनी पावर्टी, सबको भूल जाता था। कैलिंडा स्टैम्प द लिम्बो कैलिप्सो सीजन कैंप दीज ही लव्ड बेस्ट ऑफ ऑल। तो कैलिंडा स्टैम्प एक प्रकार का डांस होता है, कैलिप्सो एक संगीत होता है, लिम्बो एक डांस होता है। तो जब एक कैलिप्सो, लिम्बो, कैलिंथा स्टैम्प के बीच में वो सब कुछ भूल जाता था, क्योंकि दीज ही लव्ड बेस्ट ऑफ ऑल, इनको सबसे ज़्यादा पसंद करता था। द रोड मार्च ट्रैम्प डाउन प्रिंसेज स्ट्रीट राउंड मार्वल किच स्पैरो डूगला दीज वेयर द स्टार्स ऑफ हिज मेलोडिक हेवन। उसके जो संगीत का स्वर्ग स्वर्ग था, उसके जो स्टार थे, जो उसके जो महत्वपूर्ण व्यक्ति थे, वे मार्वल किच थे, स्पैरो थे, डूगला थे। ये सब कैलिप्सो से संबंधित प्रसिद्ध कैलिप्सो गायक हैं। देयर लिटिल विंकिंग सॉन्ग्स कैरीड हिम बैक टू डेज ऑफ ग्रीन अनहरीड ग्रोइंग द कार्निवल्स एपोथियोसिस ब्लेड फॉर टू नाइट्स। जो कार्निवल था, जो संगीत का मेला था, उसका जो चरम था, क्लाइमेक्स था, वो दो टू नाइट्स, दो रातों तक चला। विदाउट फियर आर सारो कलर बार आर एनी वन टू क्वेश्चन आर रिस्ट्रेन हिज हाइटेंड बारोड ग्लोरी। वहाँ संगीत के कार्निवल में कोई कलर बार यानी रंग भेद नहीं था, कोई गरीब अमीर का भेद नहीं था, तो एक स्वतंत्रता थी, एक ग्लोरी थी। तो इस ग्लोरी में वो चमक रहा था। ही वॉक्ड सो फार ऑन स्टिल्ट्स ऑफ सॉन्ग ऑफ मास्करेडेड स्टोरी स्टार्स वर नियर डोर्स ऑफ सेंट पीटर्स हेवन वर अजार मैरी क्राइस्ट क्रिसमस मदर वाज देयर टू हर स्वीट इंक्लाइंड कंपैशन इन फुल व्यू। तो उस कार्निवल में उसको ऐसा इतनी खुशी उसे मिल रही थी कि जैसे उसके लिए स्वर्ग का द्वार खुल गया हो। सेंट पीटर जो है स्वर्ग के पहरेदार हैं और मदर मैरी उसे जो है अपने करुणा से, अपने आशीर्वाद से उस पर पर्याप्त कृपा कर रही हूँ, तो वो स्वर्ग में हो, वो जैसे वो हैवेन में हो। इन सच ब्राइट स्विंगिंग कंपनी ही कुड नो लॉन्गर फील द क्रैम्प ऑफ पावर्टी पावर्टीज कन्फाइनमेंट स्प्रिट डैम्प। तो इस कंपनी में, इस संगीत के साथ में, कार्निवल में वो गरीबी और अपने सारे दुखों को वो भूल जाता है। वो सारी अपने जो चाहत होते हैं, विश होती हैं, इच्छाएं होती हैं, जिनको उसने कभी चाहा था, तो सबको भूल जाता है। दुख दर्द सब इसमें भूल जाता है। बट द गुड
स्प्लिंटर्ड वुड लेग्स ब्रोक कैलिप्सो स्टील पैन रिदम फाल्टर्ड द मिड नाइट चर्च बेल फेल अक्रॉस द ग्लो द लर्चिंग कार्डबोर्ड क्रॉसेज बिहाइंड द मार्क्स ग्रेव लेंटन सरोज वेटेड। तो वो जो कार्निवल है वो समाप्त हो जाता है और वो जो म्यूजिक ख़त्म हो जाता है, कार्यक्रम समाप्त हो जाता है। तो एस वेंज डे एसेज डार्कनेस डेथ, तो उसके लिए लगता है कि सब कुछ ख़त्म हो गया है। आफ्टर द बैम्बूला बैम्बुली, तो इस पूरे समारोह के बाद ही वॉज स्लेव अगेन, वो फिर से अपनी पुरानी स्थिति में, अपनी गरीबी की स्थिति में आ जाता है। ही वॉज स्लेव अगेन, तो पहले तो वो स्लेव था म्यूजिक का, अब वो वास्तव में स्लेव हो जाता है। तो एक टीजिक की, एक संगीत को बहुत चाहने वाले की से संबंधित एक कविता थी। कुछ बिंदु हैं जिनको और ध्यान से देख लेते हैं। टीजिक कामाऊ ब्रथ वेट, टीजिक इज अ पुअर वेस्ट इंडियन हु हैज इमेंस पैशन फॉर म्यूजिक। टीजिक इज अ पुअर वेस्ट इंडियन हु हैज इमेंस पैशन फॉर म्यूजिक। लिंबू इज अ वेस्ट इंडियन डांस। किट्स स्पैरो एंड डूगला आर कैलिप्सो सिंगिंग स्टार्स। द हैप्पीनेस ऑफ टीजिक इज टेम्पररी, आफ्टर द कार्निवल ही वॉज ए स्लेव अगेन। द टाइटल सिंबोलिकली रिवील्स द एजिटेटेड एंड कन्फ्यूज्ड माइंड्स ऑफ द पुअर इनहेबिटेंट्स ऑफ द वेस्ट इंडीज। द टाइटल सिंबोलिकली रिवील्स द एजिटेटेड एंड कन्फ्यूज्ड माइंड्स ऑफ द पुअर इनहेबिटेंट्स ऑफ द वेस्ट इंडीज। एडवर्ड कामाऊ ब्रेथवेट इज अ मेजर कैरिबियन राइटर ऑफ अफ्रीकन डिसेंट। ए अफ्रीका मूल के कैरिबियन राइटर हैं। बोर्न इन 1930 इन ब्रिज टाउन बारबाडोस ब्रिज टाउन में 1930 में पैदा हुए थे। डाइड ऑन 4 फरवरी 2020। एट वेरियस स्टेजेज ऑफ हिज करियर ब्रैथवेट हैज बीन इन्वॉल्व्ड इन द क्रिएशन ऑफ आइडियोलॉजीज सच एज द नेग्रीट्यूड पैन अफ्रीकनिज्म एंड रीजनलिज्म। थैंक यू।